नमस्ते दोस्तों, आप सभी का A to Z एक्सपेरिमेंट में स्वागत है। यार, आप में से एक भाई ने हमें यह कहा कि आप कुछ ऐसी चीज़ के साथ एक्सपेरिमेंट करो जो आपके पास भी हो, हमारे पास भी हो, मतलब सभी के पास वो चीज़ हो। तो हमने सोचा कि यार ऐसी क्या चीज़ हो सकती है जो सभी के पास प्रोवाइड हो। वो है हवा, एयर, जो नेचुरल में हवा बह रही है, वो चीज़ जो सभी के पास है, हमारे पास है, आपके पास है, सभी के पास। तो अब यार ये तो हमें पता चल गया कि वो जो भाई साहब थे वो हवा के बारे में कह रहे थे, पर आप सोचो कि कोई भी हवा के साथ एक्सपेरिमेंट किस प्रकार से कर सकता है। अगर कोई चीज़ है वो हमारे बैग में डालने की चीज़ है तो हम उसके साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, चाहे कुछ भी करके फोड़ सकते हैं, पानी में डाल सकते हैं। पर हवा ऐसी चीज़ है जिसे हम पकड़ नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, ना ही उसे देख सकते हैं। पर अब सबसे बड़ी समस्या यह है कि हम एक्सपेरिमेंट करें तो क्या करें। पर हवा में अगर लॉजिक लगाए तो हवा की अगर पावर की बात करें तो वो शून्य के बराबर पावर भी है, और उसकी पावर इतनी ज़्यादा है कि भाई साहब वो अच्छे मकानों को धूल चटा सकता है। हमारे भारत में तो कच्चे मकान होते हैं, उनको हाँ हल्की सी चोट पहुंचा सकता है, पर भारत के बाहर विदेशों में जो तूफान आता है उसे उसकी आम भाषा में टोर्नेडो बोलते हैं। जो टोर्नेडो की पावर होती है भाई साहब, वो तो अच्छे मकानों को धूल चटाने में सक्षम होता है। आज के इस वीडियो में मैं दो टॉपिक लूंगा, जिन दो टॉपिकों को मैं कंप्लीट करके पूरी एयर और जो हवा की डेफिनेशन है पूरी समझा दूंगा। तो अब पहला हमारा रहेगा जो हवा का साउंड है, वो मैं आपको 2-3 प्रकार से समझाऊंगा तो आपको अच्छे से समझ आ ही जाएगा। और दूसरी चीज़ भाई साहब, हवा का इतना ज़्यादा पावर है वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। मेन टॉपिक दो रहेगा। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले हम हवा का जो साउंड है उसे देखते हैं। और हमें आइए, अभी हमें पानी की आवाज़ सुनाई दे रही है, लहरों की आवाज़ सुनाई दे रही है, जो पक्षी चहचहाट कर रहे हैं उनकी आवाज़ सुनाई दे रही है, और ये सभी हवा के कारण हमें सुनाई दे रहे हैं। हवा की परफेक्ट डेफिनेशन हम इस नॉर्मल दिखने वाली छड़ी से मालूम कर सकते हैं। अब जो हमें आवाज़ सुनाई दे रही थी, उस टाइप आवाज़ सुनाई दे रही थी, वो इस छड़ी की आवाज़ नहीं थी, वो हवा की आवाज़ थी। जब हवा इस छड़ी से टकरा रही थी तब हवा से जब आवाज़ पैदा हो रही थी वो आवाज़ थी हवा की। ये तीसरी चीज़ है जिसमें मैं आपको हवा की आवाज़ सुनाऊंगा। जो आप कलाकृति देख रहे हो चारों ओर, इनमें छोटे छोटे खड्डे, और जब इन छोटे छोटे खड्डों में जोर से अंगूठा या अंगुली लगाई जाती है तो इनमें हवा टाइटली फुल भर जाती है, फुल हवा पैक हो जाती है। जब जो हमारा अंगूठा होता है इसे जोर से हम रिमूव करते हैं तो जो आवाज़ क्रिएट होती है वो हवा की आवाज़ है। आपको मैं ये जो आवाज़ है इसकी वो मैं सुनाता हूँ। सुनाई दे रहा है? और पास में जो अच्छे सुनाई देगा, अच्छे से यहाँ पे लगाओ, यहाँ पे, ठीक है माइक। नेडो मजा आएगा। की आवाज़ सुनने का और भी सबसे बेस्ट तरीका है ये पाइप। इस पाइप से जब इस पाइप को मैं घुमाऊंगा तो दो तरह की हवा क्रिएट होगी। एक तो जब हवा इसे टकराएगी तो वो क्रिएट होगी, और जब मैं एक बार इसे घुमाऊंगा तो हवा इस नोजल से अंदर
जाके यहाँ से जब आउट होगी तब उसकी एक आवाज अलग ही क्रिएट होगी। मैं आपको बताता हूँ। रेडी? आशा है कि आपको आवाज सुनाई दी होगी। अब यहाँ पर हम अभी खड़े हैं, हमें क्या क्या हमारे चारों ओर क्या क्या सुनाई दे रहा है। हमें इस पानी की आवाज़ सुनाई दे रही है, हमें जो ये पक्षी चहचहाट कर रहे हैं उनकी आवाज़ सुनाई दे रही है। किस कारण सुनाई दे रही है? हवा के कारण सुनाई दे रही है। यह है हवा का साउंड, मतलब हवा के कारण ही हमें ये चीज़ सुनाई दे रही है। अब हमने जो हवा की आवाज़ होती है उस पे तो हमने बात कर ली, पर अब आते हैं हवा के पावर पर। उस पे अब आप लोगों ने ये देखा कि जो ट्रक है वो हवा को चीरती हुई आ रही है। जब हवा को चीरती हुई जा रही है तो हवा उसके बाजू में आ रही है। तो जो भी बाजू में खड़ा रहता है उसकी हवा का प्रेशर लगता है, जैसे कि मेरे लगा था, जो मेरा शर्ट है वो हवा में लहराने लग गया था, और इसे कहते हैं हवा का पावर। कि जैसे ही ट्रक आ रही थी तो हवा का प्रेशर लगा था। जिस प्रेशर से मतलब प्रेशर जैसे लगा था, ये जो डाली है ऐसे मूवमेंट करने लग गई थी। मतलब धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ हो। उसी प्रकार ये जो डाली है आप देख सकते हो, यूं रगड़ रगड़ पे एक रास्ते पे अपना खड्डा बना लिया है। सोचो, इधर देखो आप, यूं कर करके भाई साहब रोड पे खड्डा बनाना कोई आम बात नहीं है। रोड पर खड्डा बनाना आम बात नहीं है, और ये है हवा का पावर। हवा की अगर बेस्ट पावर की बात की जाए तो ये है उसकी बेस्ट पावर। इसमें एक हवा जो इसे पुश करते हैं, हवा बाहर निकल रही है, और इसकी जो बाहर निकल की जो क्षमता है वो इतनी क्षमता है कि अगर इसके सामने आंख आ जाए तो आंख भी फूट सकती है, और कान के अगर पास में खुल जाए तो कान का पर्दा भी डैमेज हो सकता है। मैं आपको बताता हूँ। आप ये अंदाजा लगा सकते हो, आप पास में लो, इसकी आवाज देखो कितनी ज्यादा हो, कितनी तेज। तो बड़ी गाड़ियों के व्हील में जो बोल्ट कसे हुए आते हैं वो इतने टाइट कसे हुए आते हैं कि हाथ से खोल पाना कुछ ज़्यादा ही असंभव होता है। तब जिस गन मशीन का उपयोग किया जाता है, जिसे एक ही झटके में जो नट बोल्ट है वो बाहर आ जाता है, वो है गन, आई मीन एयर गन। जो एयर गन है वो चलती है हवा के पावर से। जो ये आप देख रहे हो ये एयर गन है, और इसका वज़न है 15 किलो, और ये एक झटके से ही पूरे नट को बाहर निकाल देती है, और जो हवा के पावर से चलती है। कारण खोलती है, आप देख सकते हो, और इस प्रकार वर्क करती है। ये जो इसका मुंह है नट पे फिक्स करके, और इसकी टेक्निक भी भाई हार्ड है। अभी है ना, इस मशीन में दो गेयर है, एक राइट एंड एक लेफ्ट। जो राइट होता है वो नट को खोलने में काम आता है, जो लेफ्ट है इस नट को टाइट करने में काम आता है। ये इस प्रकार घूम रहा है। अगर इसको रोकने के बाद इसका गियर चेंज हो इस प्रकार, तो आप देखोगे तालाब इतना बड़ा होता है कि हम इस तरफ से उस तरफ उसके तैर के पार भी नहीं कर सकते। और हमारे गांव का तालाब की जब हवा टकरा रही थी तालाब से, तब जो लहरें पैदा हो रही थी वो लहरें हो रही थी हवा के कारण। और अब उन लहरों को देखो कि हवा के टकराने के कारण कितनी बड़ी बड़ी लहरें उठ रही थी।
आपने इस वीडियो में देखा कि हवा का किस प्रकार की आवाज़ होती है, आई मीन साउंड होता है, और किस प्रकार कैपेसिटी होती है, पावर होती है। मैंने कम से कम इस वीडियो में पावर बताया, और ज़्यादा से ज़्यादा कितना पावर हो सकता है हवा का वो भी मैंने आपको बताया। और आप 8% टाइम जो मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो आवाज़ आपके फ़ोन के माइक से निकल के आपके कान में जा रही है, वो भी हवा के कारण जा रही है। आशा है कि वीडियो पसंद आए लाइक मारो। अगर आपको भी एक्सपेरिमेंट वीडियो देखने पसंद आते हैं चैनल को सब्सक्राइब करो, और हम मिलते हैं ऐसे किसी आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में।